जी सबको सलाम। ये गाड़ी हमारे पास आई है 2008 मॉडल कल्टा CFI। और इसका इशू आ रहा था कि इसमें एक आवाज़ आ रही, जब स्टार्ट करते हैं तो इसमें एक आवाज़ आ रही है बहुत पेचीदा। तो अभी हमने उसको चेक करने लगे हैं। आप हमारे साथ रहें, आपको सारा दिखाएंगे खोलते हुए भी, तो आप हमारे साथ रहें। ये अभी हम इसका बेल्ट उतार रहे हैं AC का, पावर का, और देखते हैं कि AC इसका आवाज़ कर रहा है कि इसका पावर स्टेयरिंग की आवाज़ है, किसके एडजस्टर की आवाज़ है। ये हम अभी खोलते हैं, आपको दिखाते हैं। दिखाने के बाद फिर उसका जो भी इशू होगा वो हम सामने चेंज करेंगे। चेंज करने के बाद ये अभी हम आपको इंजन दिखा रहे हैं इसका EFI का, और ये आपको जगह भी दिखाते हैं। ये हमने बैरिंग निकाल लिया इसका बैरिंग का इशू आया है। अभी इसका बैरिंग हम चेंज करेंगे और फिर आपको दिखाते हैं चेंज करने के बाद इसकी क्या पोजीशन है। तो ये अभी आपको बैरिंग इसका काफ़ी ज़्यादा आवाज़ कर रहा है, वो सीज़ होने से बच गया है। तो ये अब हम चेंज करते हैं इसका बैरिंग, और आपको जगह भी दिखा रहे हैं हम, हमारा कैमरा मैन, के वो किधर से ये इसका लगा होता है, तो वो आपको दिखा रहे हैं। तो अभी हम इसका बैरिंग लेकर आते हैं, तो फिर इसका बैरिंग चेंज करेंगे। चेंज करने के बाद आपको दिखाते हैं गाड़ी। ये हमने अभी फ़िट कर दी है, खुदावन का शुक्र है, गाड़ी हमारी अब ओके। तो आपको दिखाते हैं, अभी ड्राइव पे जाएंगे हम, इसकी टेस्ट ड्राइव भी करेंगे गाड़ी की। तो इसमें कोई और इशू तो नहीं आ रहा। तो अभी हम चलते हैं, आपको दिखाने के बाद आप हमारे साथ रहें। तो आपको दिखाते हैं सारा ये इसका इशू कि इसमें हमने बैरिंग फ़िट कर दिया है। ये इसकी सारी जगह जो आपको हम दिखा रहे हैं। तो अब हम टेस्ट ड्राइव के लिए निकल पड़े, गाड़ी को बाहर निकाल लिया है। तो अभी हम इसकी टेस्ट ड्राइव के लिए जा रहे हैं। टेस्ट ड्राइव के बाद अभी हमारे साथ कस्टमर भी बैठे हुए हैं, तो उनको भी टेस्ट ड्राइव करवाएंगे, गाड़ी की तसल्ली करवाएंगे। तो ये अब हम रोड पे आ चुके हैं, खुदावन का शुक्र है, गाड़ी हमारी क्लियर है, खुदावन का बहुत शुक्र है, गाड़ी फिट है। तो इसकी आवाज़ थी बैरिंग की, वो हमने चेंज कर दिया एडजस्टर बैरिंग इसका। तो अभी हम इसका एक राउंड लगा रहे हैं गाड़ी का। राउंड लगाने के बाद वापस आएंगे तो ये आपको दिखाएंगे सारा। तो सब बहन भाइयों से दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, फॉलो करें, लाइक करें, दूसरों के आगे शेयर करें कि हमारी हौसला अफजाई हो सके, कि ताकि हम आपके लिए नई नई टेक्निकल अच्छी अच्छी वीडियो बनाकर